एक घना सरसब्ज जंगल, तोता अपने घोंसले में बैठा था। नन्हे बच्चे को प्यार से सहला रहा था, जो अभी अभी अंडे से बाहर आया था। अचानक एक लकड़हारा आया और तेजी से वार करने शुरू कर दिए। दरख्त हिला और घोंसला नीचे गिर गया। दरख्त से गिरा जख्मी तोता नीचे गिरा था। खरगोश ये देख रहा था। उसने मोबाइल निकाला और पुलिस को कॉल की। पुलिस ने आकर लकड़हारे को फौरन पकड़ लिया। खरगोश नन्हे जख्मी तोते को उठाकर हॉस्पिटल ले गया। हॉस्पिटल के बाहर खरगोश और तोता माँ दुआ कर रहे थे। नन्हे तोते ने आंखें खोली और हल्की आवाज में चहचहाया। फिर पुलिस और खरगोश ने तोते को नया घर तोहफे में दिया।